वेलकम गाइज इन पार्ट 2। तो मैं आज दिखाऊंगी आपको हमने क्या क्या खाया है यहाँ पे। सबसे पहले प्याज और चटनी आ गई थी। प्याज बहुत ही तेज थी। फिर हमने चीयर्स कर लिया। फिर चिली बड़ी, और यहाँ के चिली बड़े सच में बहुत अच्छे हैं यार। देन इसके बाद ये चिकन आया था, हमने मंगाया था स्टार्टर में। देन इसके बाद हमने मंगाया था चिकन टिक्का मसाला और दाल मखनी। दाल मखनी मुझे नहीं पसंद बिल्कुल भी। देन यहाँ का चिकन टिक्का मसाला बहुत अच्छा है, मैं हर बार यही ऑर्डर करती हूँ। इसके बाद इन्होंने दिए थे अपने वेट वाइप्स और सौंफ। पार्ट 3 देखने के लिए सब्सक्राइब करें प्लीज़।